Hello guys, welcome to Manure Education. So all the law aspirants update आ गई है for the ELIT entrance exam. इसके लिए guys registration जो है start हो चुकी है, form filling start हो चुका है और dates भी announce हो गई है. And इस बार ELIT होने वाला है CLAT के बाद. आपका CLAT exam होने वाला है 3rd of December को and आपका ELIT exam होने वाला है 10th of December को. So yes, जितने भी students CLAT का form fill कर रहे हैं या fill किया हुआ है, अगर आप NLU Delhi target कर रहे हो, so definitely आप ये exam ज़रूर लिखना. बहुत ही ज़्यादा prestigious national law university है NLU Delhi, top NLUs में आती है. Overall curriculum, placement, इंफ्रास्ट्रक्चर, फैकल्टी आपकी स्क्रीन के सामने है गाइस. यू कैन सी दीज पिक्चर्स मूविंग. द इंस्टीट्यूट इज ब्यूटिफुल एंड यस, इट इज वर्थ गिविंग एन ELIT अटेम्प्ट. सो यस गाइस, आगे की अपडेट्स क्या है, पेपर पैटर्न क्या है, टाइमिंग को लेके यस डेफिनेटली थोड़ा सा चेंज आया है. सो वो चेंज क्या है पेपर पैटर्न में, वो भी देख लेंगे. बट उसके पहले गाइस, इफ़ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर ELIT एंट्रेंस एग्जाम, वी हैव आर सेल्फ स्टडी प्रोग्राम लॉन्च ऑन आर वेबसाइट एंड इट इज़ वर्थ चेकिंग आउट. सो लेट मी वॉक यू थ्रू आर वेबसाइट एंड हाउ यू ऑल कैन एक्सेस दिस पर्टिकुलर प्रोग्राम एंड वॉट ऑल कंटेंट आर देयर फॉर योर प्रिपेरेशन एंड फॉर यू टू किक स्टार्ट योर प्रिपेरेशन फ्रॉम द वेरी स्टार्ट लेवल. सो विल जस्ट So all you have to do is visit our website manureedu.com. Here you all can click on buy online and you all can click on law entrance. And here it is, if you all are looking for the full course program which includes video lectures and mock test, so definitely click on this particular program. Here you all can see law entrance 2024. This is a turbo excel self study program which includes the ELIT preparation as well. So you all have to click on view details and here you all can see we have 400 plus video lectures. These are immense amount of video lectures guys. We are covering from the very basics till the advanced level and the content is very well structured and are curated by experts who appear for various law entrance exams every year and they are very very familiar with the paper pattern and this is how you all can closely prepare with the well matched paper pattern and you all can kickstart your preparation as well. Here you get 100 plus mock test as well. Mock tests are extremely crucial guys. You all come to know about the paper pattern, you all get familiar with the exam writing experience. So yes, you all should definitely attempt mock test and here we have 100 plus mock test, which is a very good amount of mock test which you all can get in this particular program, and 100 plus handouts which are basically our practice PDFs. So in order to check out the syllabus, you all can just click on the syllabus tab and here you all can see the entire syllabus and the amount of video lectures that are covered of every topic. Here you all can see in quantitative aptitude all the topics are covered. सारे topics पर जो है आपको recorded video lectures जो है वो देखने को मिल जाएंगे, जहाँ से आप teaching methodology देख सकते हो हमारी, tips and tricks, shortcut method लगाकर and basically start से लेके advanced तक के सारे concepts समझ के उस तरीके से जो है आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो. सेक्शन वाइज, टॉपिक वाइज यू ऑल कैन किक स्टार्ट योर प्रिपरेशन बिकॉज अब जो है रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है, फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो गया है एंड एग्ज़ाम की डेट भी आ गई है. सो गाइज, कोई ऐसा वैसा NLU नहीं है, कोई नॉर्मल लॉ कॉलेज नहीं है, दिस इज़ NLU Delhi जिसके लिए आपको वेल स्ट्रक्चर्ड प्रिपरेशन प्लान की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. And it is high time के आप अपनी preparation जो है strategize कर लो. So this is a package जहाँ पर आपको सारी चीज़ें जो है एक जगह पर मिलने वाली है, which is a very well structured course. And here you all can see whatever topic, whatever section you all want to study, there are recorded video lectures available covering the entire topics and you all can even see the number of video lectures which are specially curated for any particular topic. Apart from this, if you all are just looking for the mock test series, you all can just click here and you all can get access to the topic wise test which is 100 plus test. So yes, aap topic wise test bhi de sakte ho, aapke topics padh ke khatam hue hai, you all want to appear for the mock test. So these are the closest to your entrance exam, law entrance exam, so you can definitely appear for the mock test and understand more about the exam pattern and where you lack and aapko kahan pe zyada mehnat karni hai. Apart from this, you all can also check out our study materials. Again, these books are specially curated and structured by experienced
faculties who have exam writing experience, years of exam writing experience. So here you all get a very structured, authentic and sufficient content to kickstart your preparation, and then so that you all don't get confused. Alright, you all can even check out the sectional programs as well. So make sure that you check out our website, and if you all want to prepare section wise, you all can even go for these well structured programs. So make sure that you check out these programs, and I'll also link it in the description so that you all can just check it out from the description as well. So now coming up to the update part, where we'll see about the notification which is just released, and here you all can see the details are clearly mentioned that last date for submission of applications is November 13th, which is 13th of November 2023. मतलब अभी आपके पास काफ़ी टाइम है फॉर्म फिल करने के लिए. दो फॉर्म्स में अभी भी कुछ एरर्स है एंड उसको रेक्टिफाई करने की भी ज़रूरत है. अब वो क्या एरर्स आ रहे हैं, क्या दिख रहे हैं, वो भी हम देख लेंगे, एंड बाय द टाइम अगर वो एरर्स रेक्टिफाई हो गए हैं तो वेल एंड गुड. सो यस, फॉर्म फिल करने के लिए आपके पास काफ़ी टाइम है. यू ऑल कैन ईजिली एंड वाइजली फिल योर फॉर्म. आपका जो एडमिट कार्ड रिलीज होगा, इशू होने वाला है, वो होगा 20th of November 2023, एंड आपका एग्ज़ाम जो है कंडक्ट होने वाला है दैट इज़ 10th of December 2023, एंड दिस इज़ द टाइमिंग. सो यस, क्लैट के बाद है आपका एलेट का एग्ज़ाम. क्लैट आपका कंडक्ट होने वाला है आई थिंक 3rd of December. सो यस, अभी जितने भी स्टूडेंट्स क्लैट भी प्रिपेयर कर रहे हैं, एग्ज़ाम लिख रहे हैं, सो एलेट भी दे सकते हैं जो भी NLU दिल्ली टारगेट कर रहे हैं. एंड यहाँ पे आप देख सकते हो एलिजिबिलिटी भी मेंशन्ड है. सो सीनियर सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन विच इज़ बेसिकली योर 10+2 और इक्विवेलेंट विथ 45% मार्क्स फॉर दोज हु आर टारगेटिंग द BLLB ऑनर्स प्रोग्राम विच इज़ अ 5-year प्रोग्राम, एंड यू ऑल मस्ट हैव एटलीस्ट 45% मार्क्स एंड 40% इन केस इफ़ यू आर SC/ST और पर्सन विद डिजेबिलिटी और यू फॉल इन अ कैटेगरी, एंड ऑल द स्टूडेंट्स हु आर अपियरिंग 12th क्लास इन 2024 दे आर ऑल्सो एलिजिबल टू अप्लाई. यहाँ पे आप सीट मैट्रिक्स भी देख सकते हो, टोटल नंबर ऑफ सीट्स एट एट के थ्रू कितनी सीट्स है, एंड दो स्टूडेंट्स आर अप्लाइंग थ्रू फॉरन नेशनल्स उनके लिए यहाँ पे कितनी सीट्स है, सो 5 seats ईच. एंड फॉर दोज एंड फॉर फॉरन नेशनल एलेट एग्जाम आपको लिखना मैंडेटरी नहीं है, बट यू शुड हैव 65% इन द क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन. सुपर न्यूमरी सीट्स भी है, बट इट इज़ ओनली फॉर द कश्मीरियन माइग्रेंट्स, एंड 1 seat for Kashmiri migrant and 2 seats for the residents of Jammu and Kashmir. So make sure you read these details as well with regards to the eligibility and seat metrics. Apart from these, यहाँ पे जो है test cities का भी data out हो गया है. So ELIET 2022 will be conducted at the following cities. So these are the cities. But यहाँ पे एक notice भी आ गई है that in case the number of candidate at any test city is less than 100, अगर कोई भी इनमें से टेस्ट सिटी में कैंडिडेट्स लेस देन 100 मिलते हैं, सो देन द टेस्ट सेंटर विल नॉट बी क्रिएटेड इन दैट सिटी. मतलब आपका जो एग्ज़ाम है उस पर्टिकुलर सिटी में नहीं होगा. सो आपका एग्ज़ाम किस सिटी में होगा, उस सिटी में होगा गाइज जो आप प्रेफरेंस दोगे, जो आप सेकेंड या थर्ड प्रेफरेंस दोगे, जिस भी सिटी को आप सेकेंड या थर्ड प्रेफरेंस दोगे वो सिटी जो है आपको अलॉट की जाएगी. सो मेक श्योर दैट आप जो है वाइसली सिटीज़ ऐड करें सो दैट बाद में कोई भी इशू नहीं होना चाहिए. एंड यहाँ पे जो है एप्लीकेशन फ़ीस को लेके भी अपडेट है. येस गाइज, एलेट का फॉर्म इज़ एक्सपेंसिव, सो येस हम यहाँ पे मिस्टेक्स करना अफोर्ड नहीं कर सकते. दैट्स वाई आई एम रिपीटिंग कि जो फॉर्म है आप बहुत ज़्यादा ध्यान से भरना, क्योंकि फॉर्म फिल करने की जो एंड डेट है हमारे पास अभी काफ़ी टाइम है. ऑल राइट, सो येस, कैंडिडेट्स कैन अप्लाई ऑनलाइन ऑन पेमेंट ऑफ एप्लीकेशन फ़ी ऑफ ₹3,500. एंड फॉर SC/ST और PWD कैटेगरी कैंडिडेट्स आपके लिए जो एप्लीकेशन फ़ी रहने वाली है दैट इज़ ₹1,500. सो येस, बिलो पॉवर्टी लाइन दैट इज़ BPL एप्लीकेंट्स और SC/ST कैटेगरी आर एग्जेम्प्टेड फ्रॉम द एप्लीकेशन फ़ी. सो मेक श्योर यू रीड दिस इंस्ट्रक्शंस एज वेल. एंड आप अगर कैटेगरी में फॉल हो रहे हो सो येस, आपके लिए जो है फीस को लेकर यहाँ पे काफ़ी रिलैक्सेशन है. नाउ लेट्स चेक आउट अबाउट द फॉर्म फिलिंग, कि अभी फॉर्म फिल कैसे करना है, रजिस्टर कैसे करना है. सो गाइस, पेपर पैटर्न को लेकर जो चेंज था वो ये था कि आपको जो है टाइम में इंक्रीमेंट देखने को मिल जाएगा. पहले जो एलेट एग्ज़ाम होता था वो 90 मिनट्स का होता था, बट अब जो है टाइम बढ़ गया है, 30 मिनट्स एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं स्टूडेंट्स को. सो यस, पेपर काफ़ी लेंदी होता है. स्टूडेंट्स कहते हैं कि हम एग्ज़ाम कवर नहीं कर पा रहे, एग्ज़ाम कंप्लीट नहीं कर पा रहे, क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं और टाइम कम होता है. सो यस, यहाँ पे जो एक एडेड एडवांटेज
आपको देखने को मिल जाएगा कि टाइम इंक्रीज हो गया है. सो येस, यू ऑल कैन डेफिनेटली अटेम्प्ट द पेपर, और आपके टाइम अलॉटेड के हिसाब से जो भी आपको टाइम अलॉट हुआ है, दैट इज अभी आपका जो एग्जाम होने वाला है वो 2 आवर्स का होने वाला है. सो उसमें जो है आप इजिली अपना एग्जाम कंप्लीट कर सकते हो. अब देख लेते हैं कि रजिस्टर कैसे करना है, फॉर्म फिल कैसे करना है. सो येस, उसके लिए आपको आ जाना है NLU दिल्ली की वेबसाइट पे, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो रजिस्ट्रेशन ओपन हो गया है. सो विल जस्ट क्लिक ऑन रजिस्टर. अगर आपने अब तक रजिस्टर नहीं किया है तो ऑलरेडी रजिस्टर किया है तो यहाँ पे आप जो है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंड पासवर्ड के साथ प्रोसीड कर सकते हो. सो विल स्टार्ट विद द रजिस्ट्रेशन. सो वंस यू क्लिक ऑन रजिस्टर, आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा वेर इन जो है आपको आपका मोबाइल नंबर एंड ईमेल एड्रेस एंटर करना है. डिटेल्स फिल कर लेने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक कर लेना है. वंस यू क्लिक ऑन रजिस्टर, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आपका आईडी, आपका यूज़र नेम एंड पासवर्ड एक टेक्स्ट मैसेज के थ्रू आपको रिसीव हो जाएगा. सो यस, आपको फिर लॉगिन कर लेना है. लॉगिन करने के बाद यहाँ पे जो है आप आपका पासवर्ड रीसेट कर सकते हो एंड उसको कंफर्म कर सकते हो. उसके बाद जो है गाइस, आपको जो पासवर्ड आप सेट करोगे वो आपको जो है फिर से लॉगिन करना है. एंड देन आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा जहाँ पे मेंशन है दैट प्लीज सेलेक्ट द प्रोग्राम यू आर अप्लाइंग फॉर द एडमिशन, एंड देन यू कैन क्लिक ऑन द अप्लाई बटन. सो अगर आप BLLB के लिए अप्लाई कर रहे हो, LLM के लिए अप्लाई कर रहे हो, PhD के लिए अप्लाई कर रहे हो, यू ऑल कैन सेलेक्ट. सो योर विल सेलेक्ट BLLB प्रोग्राम. सो यहाँ पे जो है हम अप्लाई पे क्लिक कर लेंगे एंड देन विल प्रोसीड विद द फर्दर एप्लीकेशन प्रोसेस. सो जो फॉर्म फिलिंग है क्वाइट सिंपल है, कुछ फ्यू स्टेप्स में जो है हम उसको कंप्लीट करने वाले हैं. सो स्टे कनेक्टेड विद मी टिल द एंड इन दिस वीडियो, बिकॉज अब जो है यहाँ से क्रूशियल स्टेप शुरू हो रहे हैं फॉर्म फिलिंग के. सो स्टेप बाय स्टेप हम जो है फॉर्म फिल कंप्लीट करने वाले हैं. सो विल स्टार्ट विद द पर्सनल डिटेल्स. यू ऑल हैव टू मैंशन योर नेम, जो कि आपके क्लास 10th के सर्टिफिकेट पे नेम मेंशन है वो जो है आपको नेम यहाँ पे मेंशन करना है. डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे ऐड करना है. सिलेक्ट योर जेंडर, मेल, फीमेल और ट्रांसजेंडर. मोबाइल नंबर एंड ईमेल एड्रेस जो है वो आपका प्रीफिल्ड आ जाएगा, बिकॉज आपने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन के टाइम पे ये डिटेल्स ऐड की थी. नेक्स्ट, टाइप इन योर रिलीजन. आर यू अ PWD कैंडिडेट? If yes, then you all have to select on yes. अगर आप yes select करते हो, so here you all can see automatically display हो जाएगा that more than or equal to 40% disability अगर आप हो, so still you are eligible. यहाँ पे next option open होता है that do you need a scribe? So if yes, then you all can select a yes. If no, then no. If you all need a scribe, means basically जो आपके behalf में आपका exam लिख सके, so yes, you all can select accordingly. उसके बाद जो है आपको आपका PWD सर्टिफिकेट जो है यहाँ पे अपलोड कर लेना है. बट अगर आप इस कैटेगरी में नहीं फॉलो होते तो यू कैन सिंपली सिलेक्ट नो. देन यूल इफ यू आर अ कश्मीरी माइग्रेंट कैंडिडेट देन यू ऑल कैन सिलेक्ट ऑन येस. इफ नो देन सिलेक्ट ऑन नो. आर यू अ रेसिडेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर? इफ नो सिलेक्ट नो. इफ येस देन यू ऑल कैन सिलेक्ट येस. यहाँ पे जो है अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं, दैट इज नथिंग बट योर सेंटर चॉइस डिटेल्स. सो यस, जैसा कि हमने पहले अपडेट में देखा कि अगर किस पर्टिकुलर सिटी या स्टेट में जो कि 100 से कम कैंडिडेट्स होंगे वहाँ से जो है टेस्ट सेंटर कैंसिल किया जाएगा एंड आपको ऑटोमेटिकली आपकी जो सेंटर चॉइस 2 है या सेंटर चॉइस 3 है वो अलॉट हो जाएगी. सो मेक श्योर कि यहाँ पे जो है आप प्रॉपरली सेंटर चॉइस ऐड करें जहाँ पे काफ़ी सारे नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स होंगे, जहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स एग्जाम लिखेंगे. सो येस, सिलेक्ट अकॉर्डिंग टू दैट. हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं बेंगलुरु एंड सेंटर चॉइस 2 को जो है आपके नियर बाय के आसपास भी जो है दे सकते हो. अब यहाँ पे हम आ जाते हैं कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे. सो यहाँ पे जो है आपको आपका एड्रेस ऐड करना है, जो कि आपका करंट एड्रेस है जहाँ पे अभी आप रह रहे हो. योर एड्रेस लाइन 2, कंट्री, ऐड इन योर सिटी एंड पिन कोड. इफ़ दिस इज़ योर परमानेंट एड्रेस देन यू ऑल कैन सिंपली टिक ऑन द परमानेंट एड्रेस. अगर ये आपका परमानेंट एड्रेस नहीं है, सो परमानेंट एड्रेस की जो डिटेल्स है वो आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है. उसके बाद जो है आप आपकी फैमिली डिटेल्स ऐड कर सकते हो यहाँ पे. फादर्स नेम, योर फादर्स ऑक्यूपेशन और योर गार्डन्स ऑक्यूपेशन, योर फादर्स मोबाइल नंबर, योर फादर्स एनुअल इनकम. यहाँ पे कुछ ऑप्शंस ओपन अप हो जाएंगे, अकॉर्डिंगली ऑल कैन सिलेक्ट. योर फादर्स मेल एड्रेस, योर फादर्स ऑफिस एड्रेस, देन योर ऐड एंड योर मदर्स डिटेल्स, योर मदर्स नेम, देन कीप प्रोसीडिंग विद योर पेरेंट्स डिटेल्स. देन यू हैव टू ऐड योर मदर्स ऑक्यूपेशन, मदर्स मोबाइल नंबर, एनुअल इनकम, ऑफिस एड्रेस. देन यू ऑल कैन स्टार्ट फिलिंग योर एकेडमिक क्वालिफिकेशन डिटेल्स, जो कि आपके क्लास 10th की डिटेल्स है. यहाँ पे जो है आपको आपका कॉलेज का नेम, स्कूल का नेम ऐड करना है. ग्रेडिंग सिस्टम भी सिलेक्ट कर सकते हो गाइस.
CGPA और परसेंटेज, आपके जो मैक्सिमम मार्क्स है आपको वो यहाँ लिख लेने हैं, एंड मार्क्स ओब्टेन्ड परसेंटेज आपको ऐड कर देना है यहाँ पे। देन उसके बाद जो है आप अपनी क्लास ट्वेल्थ और सीनियर सेकेंडरी की डिटेल्स यहाँ ऐड कर सकते हो। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको स्ट्रीम का ऑप्शन भी देखने के लिए मिल जाएगा। सो यस, यू कैन सेलेक्ट आर्ट्स, ह्यूमैनिटीज, कॉमर्स और साइंस, जिस भी स्ट्रीम से आपने आपका ट्वेल्थ कंप्लीट किया, आप जो ट्वेल्थ स्टडी कर रहे हो। सो यस, यू हैव टू डू दैट। आफ्टर दैट जो है, आफ्टर दैट डॉक्यूमेंट्स एंड सर्टिफिकेट्स आपको जो है रिक्वायर्ड यहाँ पे अपलोड कर लेने हैं। सो सबसे पहले जो है फोटोग्राफ अपलोड करना है। फोटोग्राफ जो है आपका पासपोर्ट साइज होना चाहिए एंड वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। साइज ऑफ द इमेज शुड नॉट बी मोर देन 1 MB एंड जो आपका इमेज फॉर्मेट होना चाहिए वो JPG, JPEG या PNG फॉर्मेट में होना चाहिए। सो मेक श्योर ये जो इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दिया है इसको आप प्रॉपरली रीड कर लो एंड देन जो है आप फोटोग्राफ यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। आफ्टर दैट आपको सिग्नेचर अपलोड करना है। सो सिग्नेचर शुड बी क्लियर एंड विदाउट ओवर राइटिंग ऑन वाइट पेपर शीट। सो सिग्नेचर जो आपकी काफ़ी नीटली होनी चाहिए एंड इट शुड नॉट बी ओवर डन। ओवर राइटिंग मत कर देना सिग्नेचर में, प्रॉपरली सिग्नेचर करना है आपको एक वाइट पेपर पे विद इन अ बॉक्स साइज ऑफ 6x3 cm एंड साइज ऑफ द इमेज शुड नॉट बी मोर देन 1 MB एंड जो फॉर्मेट आपका रहेगा यहाँ पे JPG, JPEG और PNG फॉर्मेट होगा। सो यस, वंस डन यहाँ पे जो है आपको अपलोड करने के बाद फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर विजिबल हो जाएंगे। आफ्टर दैट जो है आपको इस पर्टिकुलर डिक्लेरेशन पे टिक करना है दैट आपने यहाँ पे जो भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है वो इन्फॉर्मेशन ट्रू है एंड देन यू ऑल कैन कन्फर्म एंड प्रोसीड विद द एप्लीकेशन। वंस डन यहाँ पे जो है आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, सेव एज ड्राफ्ट एंड सबमिट फॉर्म। जैसे ही आप सेव एज ड्राफ्ट पे क्लिक करोगे सो आपने जितना भी फॉर्म फिल किया है वो वहाँ तक सेव हो जाएगा एंड देन जो है आप आगे फॉर्म फिल कर सकते हो। सो गाइस, जैसे कि हमने प्रीवियसली बात की थी दैट यहाँ पे कुछ एरर्स हुए थे, सो यस 2023 का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा था, सो 2023 ऑप्शन अब देखने को मिल रहा है। सो एंड जो भी स्टूडेंट्स अपियर कर रहे हैं सो अपियरिंग का ऑप्शन भी देखने को मिल रहा है। सो यस, ये जो एरर था वो रेक्टिफाई हो गया है। सो अगर जितने भी स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी फॉर्म फिल किया है, ड्राफ्ट में रखा है, सो यस आप ये ऑप्शन को यूज़ कर सकते हो एंड ये ऑप्शन अभी अवेलेबल है। सो यस, यहाँ तक फॉर्म फिल करने के बाद जो है आप जो है फॉर्म सबमिट कर सकते हो। फॉर्म सबमिट करने के बाद जो है गाइस आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा जहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर आपको मिल जाएगा, आपका नेम एंड बाकी सारी डिटेल्स एंड प्रोग्राम भी जो आपने अप्लाई किया, आपकी कैटेगरी एंड आपके एप्लीकेशन स्टेटस के साथ। उसके बाद जो है गाइस, अगर आपको लग रहा है दैट आपने कोई एरर किया है, कोई मिस्टेक है एंड आपको रेक्टिफाई करना है, सो आपको इस ऑप्शन के थ्रू कर सकते हो जो कि है डिलीट एप्लीकेशन। आपको आपके एप्लीकेशन फॉर्म जो है डिलीट करना होगा एंड देन यू ऑल कैन रेक्टिफाई द एरर्स। बट अगर आप SC ST में फॉल हो रहे हो, BPL में फॉल हो रहे हो, अगर आप इस कैटेगरी के थ्रू अप्लाई किया है, सो यस आपको ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं होगा। सो मेक श्योर गाइस, आई एम रिपीटिंग दिस अगेन, फॉर्म फिल करने के लिए काफ़ी टाइम है, आप जो है धीरे धीरे इस फॉर्म को फिल कर सकते हो प्रॉपरली। एंड पेमेंट करने के लिए जो है आप मेक पेमेंट ऑप्शन के थ्रू आपका जो पेमेंट है वो आगे प्रोसीड कर सकते हो। पेमेंट आप कर सकते हो इन पर्टिकुलर ऑप्शंस को यूज़ करके एंड जो पेमेंट फी रहने वाली है फॉर जनरल स्टूडेंट्स वो है 3,500 rupees। सो यस गाइस, मेक श्योर दैट आप कोई एरर ना करो बिकॉज फॉर्म जो है काफ़ी एक्सपेंसिव है। एंड मेक श्योर कि ये वीडियो देखने के बाद जो है आप स्टेप बाय स्टेप फॉर्म फिलिंग करके उसको कंप्लीट कर सकते हो। सो यस गाइस, ये था अपडेट, दिस इज हाउ यू ऑल हैव टू फिल द एलियट फॉर्म। काफ़ी सिंपल प्रोसेस है एंड मेक श्योर जो गाइडलाइंस, जो डिटेल्स हमने डिस्कस की है वो भी आप जो है प्रॉपरली गो थ्रू कर लो। फिर भी अगर कोई डाउट एंड क्वेरी है गाइस आपको फॉर्म फिलिंग को लेके, सो डेफिनेटली आप जो है कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर सकते हो, विल डेफिनेटली गेट बैक टू यू। एंड विद रिगार्ड्स टू योर प्रिपरेशन, मेक श्योर टू चेक आउट आर वेबसाइट वेयर यू ऑल कैन ऑब्वियसली चेक आउट द फुल कोर्स एंड स्टडी मटीरियल्स एज वेल एज मॉक टेस्ट एज वेल। इनके जो लिंक्स हैं गाइज वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसके थ्रू जो है आप अपनी प्रिपरेशंस स्टार्ट कर सकते हो, जिसमें आपको इतना सारा कॉन्टेंट मिलने वाला है जो ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है गाइज। एंड आई श्योरली लिंक ऑल दीज लिंक्स इन द डिस्क्रिप्शन, मेक श्योर टू चेक दीज लिंक्स आउट एज वेल। सो यस गाइज, दैट वॉज इट फ्रॉम माई साइड एंड आई होप दिस वीडियो वॉज हेल्पफुल एंड स्टे कनेक्टेड विद मैन्यूअर लॉ एंट्रेंस चैनल फॉर मोर सच अपडेट्स एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोज। एंड इफ यू आर वॉचिंग दिस वीडियो ऑन मैन्यूअर एजुकेशन, मेक श्योर टू सब्सक्राइब मैन्यूअर लॉ एंट्रेंस, इसका भी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो यस, दैट वॉज इट फ्रॉम माई साइड एंड अंटिल देन आई विल सी यू इन द नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो।